Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and a very good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the third fundraising gala brought to you by Help Me Projects and Lifetime Financials. आज की शाम की मेज़बानी मेरे सुपुर्द की गई है. पिछले दो साल की तरह इस साल भी मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि अपनी बात कम और यहाँ पे होने वाले आज के डोनेशंस और फंड रेजिंग के बारे में ज़्यादा बातचीत की जाए. थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन मैं करवाते चलूँ. मेरा नाम सिद्रा आमिर है. बाय प्रोफेशन आई एम अ रेडियो होस्ट एंड अ प्रोड्यूसर. और शो का आगाज़ हम करने जा रहे हैं अपनी मेंबर पार्लियामेंट, बिल्कुल ऑनरेबल मेंबर पार्लियामेंट जो हमारे साथ आज हमारे दरमियान मौजूद हैं, सोनिया सिद्धू, हु इज़ अमंगस्ट अस द मेंबर ऑफ पार्लियामेंट फॉर ब्रैम्पटन साउथ. मिस सोनिया वॉज इलेक्टेड इन अक्टूबर 2015 इन अ वेव of hope, inclusivity and positivity across the country. She sits in the House of Commons and is known for her amazing role and work in different fields. I would like you all to please put your hands together to welcome Member Parliament Sonia Sidhu on stage, please. Good evening, Assalamu alaikum. So I'm Sonia Sidhu, a member of parliament from Brampton South. And today I want to commend the organization and the Help Me project. I come to know the first year they were supporting Karachi hospitals. And now the third year, this is the third year gala. I want to congratulations to putting this event and thank you all the supporters who came here to support them. बहुत ही अच्छी बात है जब हम लोग पाकिस्तान और बैक होम कंट्री में मदद करते हैं. यहाँ पे जो मेहनत किए गए डॉलर्स से कुछ रकम निकाल के हम पीछे लोगों की हेल्प करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है. वुमेन्स शेल्टर, वी आर सेलिब्रेटिंग वुमेन्स इंटरनेशनल वुमेन्स डे इन मार्च. सो जैसे ये शेल्टर की हेल्प कर रहे हैं, विच इज़ ग्रेट हेल्प. एंड आई नो इन फील we need women shelter. I'm in women's committee in House of Commons. Also I'm in health committee. I know when people don't get medication, we heard 22% people are not getting their medications. And shelter ye bhi bahut hi every day in peel I'm hearing human trafficking, overdose, there's so many other problems. And jo shelter ka inhone jo cause chuna hai, I'm really commend all the four organizers, which is Fazia, Hina, Adnan Alvi and Shabina. Thank you very much for doing this. If you're not supporting this cause, it won't be possible. So thank you all the supporters who came tonight to support this cause. Even though my office is in Brampton downtown, I know Mississauga, Brampton, they're together. And I see so many people who came from Brampton. My office is in BDC building. Friday, I'm always there. Anytime you have any federal issue, I'm always there. You didn't need any appointment. I'm your elected representative and I'm here because you elected me. And anytime you have any issue, I know this year we have some theme. Say no against violence. Still domestic violence happening in women's. We need support system. I want to argue all the women who are here. We need a support system to help other sisters who are there. They're seeking help. In the other committee, I'm studying on senior abuse. Lots of seniors are getting in abused relationship. We need to help them as well. So again, thank you for inviting me and keep up good work. And I have a token appreciation. Please come all the organizers to front and want to give you the stroke token of appreciation. Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Honorable Member Parliament, and all the founders of Help Me Projects. Congratulations once. All of the board members are here on stage. और अपने अपने different projects के बारे में पिछले दो साल से और इस साल क्या होने जा रहा है इनके बारे में थोड़ी थोड़ी सी video presentations आपके लिए हैं और आपको चूंकि ये मौका है आप देखेंगे कि पिछले दो सालों से आपने क्या contribute किया है और क्या क्या projects successfully complete हुए हैं उसके बारे में थोड़ा सा आपको पता चलेगा और साथ में इस साल होने वाले project के बारे में भी थोड़ी देर में ज़रूर बात करेंगे. पहले वीडियो जो आपके लिए हम यहाँ पर पेश करने जा रहे हैं इसमें आपको फौजिया अख्तर नजर आएंगी जो हमारा फर्स्ट प्रोजेक्ट था हेल्थ मी प्रोजेक्ट्स का. उसमें हमने डिलीवर किया था एन अल्ट्रासाउंड डॉपलर मशीन टू कराची सिविल हॉस्पिटल इन 2017 एज प्रॉमिस्ड. ये पर्सनली डिलीवर की गई थी व्हेन फौजिया वेंट टू पाकिस्तान कराची पाकिस्तान. उन्होंने वहाँ पर पर्सनली ये मशीन डोनेट की थी और वहाँ पर मेक श्योर किया था कि तमाम हमारा जो वहाँ पर जो स्टाफ है वो ट्रेंड है टू हैंडल है कि कितने लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं. सो वी हैव आवर फर्स्ट क्लिप हियर. आप देखिएगा कि यहाँ पे कौन सी मशीन डिलीवर हुई है एंड ऑल द डिटेल्स विल बी जस्ट दिस शॉर्ट क्लिप. कैन वी हैव द फर्स्ट क्लिप प्लीज आते और इसमें जो पहली आप जो अभी सेकंड वीडियो देखने जाएंगे उसमें हमने बचत बाजार में कंट्रीब्यूट किया था. फॉर ऑल दोज हु डोंट नो वो मैं है कि इस इंफ्रारेड इंक्यूबेटर की सिविल हॉस्पिटल को इस कदर ज़रूरत थी कि उनके पास सिर्फ एक या दो ही नाम के थे और जिस इंक्यूबेटर में एक वक्त में एक बच्चे को लेटाना चाहिए था उसमें एक एक वक्त में पांच बच्चों को इस तरह से पोजीशन करके लेटाया जाता था कि बस उनकी किसी तरह जान बच जाए. तो ये बात मुझे बहुत हिट की थी और आज भी मुझे ये बात याद है और आप तमाम लोगों की कॉन्ट्रीब्यूशन और सपोर्ट से हम एक इंफ्रारेड इंक्यूबेटर पीड्स वार्ड को डिलीवर करने में कामयाब रहे लास्ट ईयर. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट बाय द एंड ऑफ एट द एंड ऑफ 2018 हमारी अगेन हमारी हिना अशरफ यहाँ पर जो हैं शी वेंट टू कोट्री एंड टू हैंड ओवर सम मेडिकल सप्लाइज ग्लूकोमीटर्स एंड डिफरेंट मेडिसिन फॉर अ मेडिकल कैंप टू अ ग्रास रूट वॉक इन क्लिनिक विच इज़ बींग सपोर्टेड बाय पाकिस्तान एजुकेशन हेल्थ फाउंडेशन PEHF. और इस वीडियो में एक छोटी सी क्लिप में आप देखेंगे कि हाउ मच द लोकल पॉपुलेशन इज़ इन द नीड ऑफ हेल्प हाउ मच दे आर इन द नीड ऑफ सपोर्ट और कुछ नई बेसिक मेडिकल अटेंशन की सिर्फ उनकी ज़रूरत है. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. आप लोगों को यहाँ देखकर आज बहुत इत्मीनान है बहुत खुशी है. कुछ नए चेहरे हैं कुछ पुराने चेहरे हैं और पुराने चेहरे वो हैं जो हम तीन साल से जो हमारे साथ हैं और ये इत्मीनान इस इत्मीनान का बाइस यही है कि जब हमने ये सफ़र शुरू किया था तो हम लोगों ने बहुत हमारे अंदेशे थे कि हम अकेले हैं लेकिन हम अकेले नहीं थे. ना हम अकेले तीन साल पहले थे ना हम अकेले आज हैं बल्कि आज टिकट्स की आप खुद देख सकते हैं कि पूरा इवेंट सोल्ड आउट है और इस सोल्ड आउट इवेंट को देखकर एक बात तो पक्की है वो ये कि खुशी लफ्ज़ खुशी का मतलब आप भी समझ चुके हैं और हमें भी समझ में आ गया है कि खुशी बांटने में है खुशी देने में है खुशी किसी की मदद करने में है. और जब हम बांटने वाले बन जाते हैं तो एक तो मदद हो जाती है अल्लाह से और दूसरे बांटने वाले को ये खबर नहीं होती कि लेने वाला कौन है. लेने वाला सिर्फ एक अल्लाह का बंदा होता है. तो जिस मकसद के तहत मुझे माइक सिद्रा ने दिया है वो ये है कि मैं एक अनाउंसमेंट करूँ आज. तो मैं अब जिन मौजूद शख्सियत को दावत दूंगी कि आप स्टेज पे आएँ थोड़ा सा इंट्रोडक्शन उनका इस तरह से है कि ये जो शख्सियत है हमारी ये सीनियर बैरिस्टर हैं ये अपनी एक फाउंडर हैं एक बहुत ह्यूज लॉ फर्म की जिसमें इमरजेंसी इंजरी
क्रिमिनल फैमिली और इमिग्रेशन सर्विसेज ये प्रोवाइड करते हैं. कम्युनिटी के बहुत एक्टिव मेंबर हैं और सबसे बड़ी बात ये कि ये हेल्प मी प्रोजेक्ट के बहुत बड़े सपोर्टर हैं. डे वन से ये हमारे साथ हैं और हमारी हर तरह से मदद करते हैं. लेकिन अब मैं अपने हेल्प मी प्रोजेक्ट के बिहाफ पे मैं इनसे रिक्वेस्ट करूँगी, क्योंकि अब हमें एहसास हुआ है कि हमें इनकी मज़ीद हेल्प चाहिए और परमानेंट बेसिस पर चाहिए. लिहाजा मैं दावत दूंगी और आप उनका बहुत वार्म वेलकम करें. हमारे जो मौजूद शख्सियत हैं मिस्टर मोहम्मद आलम. तो मैं इनसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि ये एक्सेप्ट करें प्लीज़ टू बी अ बोर्ड मेंबर ऑफ हेल्प मी प्रोजेक्ट टुडे. अस्सलाम वालेकुम. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका बड़ा शुक्रिया आप लोगों का दैट यू थॉट दिस वे दैट आई एम अ बिग सपोर्टर. आई थिंक आई एम अ फॉलोअर ऑफ ए प्रोजेक्ट दैट यू गाइस हैव बीन हैंडलिंग एंड इट इज़ अमेजिंग. क्योंकि जो पहला प्रोजेक्ट था आपका कराची के लिए, यकीनन आई बोर्न इन कराची. बात सिर्फ कराची या शहर किसी शहर की नहीं, हमारे पाकिस्तान की है. आपने लियारी में प्रोजेक्ट किया, कोटरी में भी प्रोजेक्ट किया. ये तमाम जो है ना जगहें जहाँ पे आप लोग काम कर रहे हैं, ये मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है जस्ट टू बी एसोसिएट माय नेम एज अ सपोर्टर एज अ फॉलोअर्स ऑफ ऑल फोर ऑफ यू थ्रू हेल्प मी प्रोजेक्ट. तो मैं इट्स एन ऑनर फॉर मी टू एक्सेप्ट योर ऑफर टू बी पार्ट ऑफ दिस प्रोजेक्ट. ये जो प्रोजेक्ट्स हैं यकीनन ऐसे नहीं चलती हैं, इसके लिए यकीनन आप लोगों ने दिन और रात अपनी तमाम कोशिशें अपने तमाम बिजनेस को छोड़कर एक प्रोजेक्ट के लिए लगाया है. यकीनन जैसे आपने कहा कि रिसीविंग एंड में पता नहीं है कौन रिसीव कर रहा है, लेकिन ये एक अल्लाह का बंदा है और अल्लाह के जो मखलूक है और बंदे हैं वही रिसीव कर रहे होंगे. तो ये एक इतना बड़ा ऑनर मेरे लिए है और हमारे तमाम कम्युनिटी मेम्बर्स के लिए जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं. यकीनन यू ऑल आर हेयर टू सपोर्ट दिस प्रोजेक्ट. आप लोगों का टाइम भी कीमती था, लेकिन आपने ये समझा कि ये ज़रूरी है कि इस प्रोग्राम को अटेंड करें. और अदनान भाई और तमाम हमारी जो हेल्प मी प्रोजेक्ट के जो फाउंडिंग डायरेक्टर्स और फाउंडर्स हैं और उनका साथ दें, तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ. आई एम हम्बल्ड एंड माई सपोर्ट्स आर ऑलवेज विथ यू एंड आई विल बी विद पार्ट ऑफ हेल्प मी प्रोजेक्ट. थैंक यू वेरी मच. Thank you so much, all the honorable board members, and welcome to the family, Mr. Alam. Thank you. All right, picture ho jaye, uske baad aage badhenge. Thank you so much, guys. Have a seat. And for all those people jo kuch kisi bhi tarah ka koi sawal rakhte hain aapke zehen mein, कोई भी और बात है, कोई आइडिया है, कोई आप अपना थॉट अपना ख्याल शेयर करना चाहते हैं, लेट मी टेल यू दैट ऑल द बोर्ड मेंबर्स इंक्लूडिंग आवर न्यू बोर्ड मेंबर, वेल लेट्स जस्ट नॉट कॉल हिम, जस्ट कॉल हिम द मेंबर ऑफ द बोर्ड, दे विल बी हियर एट टेबल नंबर 4. सो एनी काइंड ऑफ क्वेश्चंस, क्वेरीज, कोई कंसर्न, कोई आइडिया, कोई आपके पास ऐसी बात है जो आप चाहते हैं कि इनको मालूम हो और ये अपने नेक्स्ट एंडेवर्स में, नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स में उसको शामिल रखें, प्लीज़ अप्रोच देम फ्रीली. और एक दफ़ा फिर आप लोगों को रिमाइंड कराते चलें कि आप लोगों के टेबल्स पर प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं. छोटा बड़ा कुछ नहीं होता, कॉन्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए. अगर आप कुछ भी कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, यू कैन फिल देम इन, यू सी द वॉलंटियर्स अराउंड, जस्ट कॉल देम एंड दे विल टेक द फॉर्म फ्रॉम यू. ऑलराइट, इसके बाद आप जी एक छोटा सा अनाउंसमेंट अनाउंस करना चाहेंगे, इनवाइट करना चाहेंगे किसी को? जी, थैंक यू वेरी मच. अस्सलाम वालेकुम. हमारे दरमियान बड़ी इस वक्त खुशी की बात है कि हमारे दरमियान मिसेस सागा से एमपीपी खलीद रशीद साहब मौजूद हैं, और मैं खलीद साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो स्टेज पर आएँ और थोड़ी सी हमारी हौसला अफजाई करें. थैंक यू वेरी मच. Assalamu alaikum. Adnan bhai, thank you very much for inviting me to this wonderful cause, this beautiful evening. Mashallah, I heard that you guys are doing some amazing projects, not only in Pakistan but also in Canada. And you know what, it makes me so proud
that when I say to my colleagues in Queen's Park that, you know, the community, the Pakistani community, the Muslim community has been investing so much, not only in Pakistan, but also in Canada. And the projects that you are doing, especially, I believe you are working on a new project for Nisa Homes. And you know what? What I can do is that after tonight, after this evening, I would like to invite you all to Queen's Park. Come and I would like to recognize you all in front of the entire house. So please do drop by. Let's work together. And you know what? Keep doing the wonderful work you all are doing, mashallah. And you know what? You are making us very, very proud. And thank you very much for that. I do have a certificate of appreciation on behalf of the province of Ontario. And I would like to request all the board members and the new board member today, Alam Bhai, to please come on stage. And I would be honored to present you this certificate. Thank you so much. Alright, ek dafa phir aapko batate chalein ki in the second half of the show, that will be after the dinner, live music hai aur us segment mein hamare paas different gifts hain aap logon ke liye. एक बात बड़ी अच्छी सी आपने अगर नहीं पढ़ी सुनी तो मैं आपके साथ छोटी सी बात शेयर करते चलूँ. Nobody made a greater mistake than he who did not do anything because he could do only just a little. वही बात है, कम या ज़्यादा की नहीं, बस देने की बात होती है. I would call on stage a storyteller, a dreamer and a supporter of the theme Escape Mediocrity and Achieve Excellence. Rizwan Rashid has an extensive experience in the financial and retail world. और आज इस मौके पर वो हमारे साथ कुछ छोटी सी story share करने जाएंगे. A story about persuasion. A story called the start at the finish line. Please put your hands together for Rizwan Rashid. टिम हॉर्टन की ड्राइव थ्रू पे जैसे रुका हुआ एक ब्लैक एसयूवी आगे खड़ी है और वो ऑर्डर दे रही है. तो ड्राइव थ्रू इज लाइक इन एंड आउट, राइट? लेकिन जो मेरे सामने जो एसयूवी खड़ी थी वो ऑर्डर दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं. उन्होंने 12 मिनट सर्व किए ऑर्डर देने में. अब मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था. मैंने कहा यार क्या, कहाँ फंस गया. बाहर सूरत वो ऑर्डर दे के निकले हैं तो पिकअप विंडो पे पहुंचे हैं तो मैं उनके बिल्कुल पीछे ही हूं. तो अब मैं देख रहा हूं बैग्स ऑफ डोनट्स, बॉक्सेस ऑफ सैंडविचेस, ट्रेज ऑफ ड्रिंक्स गोइंग इनटू दिस एसयूवी. मैंने कहा इनफ फूड फॉर द आर्मी, आई थॉट. अब मुझे बिल्कुल बहुत ही मैं इम्पेशेंस हो गया हूं. मैंने कह रहा हूं मैं गाड़ी कहीं से निकालूं, मेरे पीछे भी गाड़ियां खड़ी हैं, मैं निकाल भी नहीं सक रहा. बार सूरत वो उन्होंने 8 मिनट लिए वो ऑर्डर लेने के लिए और उसके बाद वो निकले. तो मैं बड़े गुस्से से ड्राइव करके आ गया हूँ. मेरे हाथ में टू नहीं थी और मैंने कहा कि अपनी कॉफ़ी लेने के लिए. तो लड़की ने मुझे कॉफ़ी दी और उसने स्माइल करके कहा योर ऑर्डर इज पेड सर, पॉइंटिंग टू द एसयूवी. सडनली माई एंगर टर्न्ड इनटू एस्पिरेशन. मैं टूनी को हाथ में रखते हुए मैं उसे कहा व्हाट शुड आई डू. शी सेड पेड फॉरवर्ड. द हर रिस्पांस वाज सो पॉजिटिव एंड पावरफुल. मेरे पीछे भी एक गाड़ी थी. मैंने कहा ओके यू नो आई एम गोना पे फॉर देम. हाउ मच? 22.95. वेल दैट वाज द बेस्ट कॉफी आई एवर हैड फॉर टू रीजन. नंबर वन, someone made my day without asking anything for return. But number two reason, I made someone else's day 10 times more than anything. And that's all about giving.
and the giving is all the love we are here together. It's an honor to be here with the Help Me Projects in order to see, you already have seen so much of them, they already did. I want to give a big round of applause for everybody who worked with the Help Me Friends. Wonderful. And honestly, I want to give you a round of applause because of you, everything happened. This whole event happens. Round of applause to you. Now, you know, giving is everything. Giving is actually universe. Have you ever imagined if sun stopped giving us energy, light? If sun suddenly say, you have enough light, you have enough heaters, you have enough power of source, I don't even want to give it no more. How long the life on earth will sustain? Very few days, few weeks, few months. How about trees? If trees stop giving us back, trees consume, take, absorb all the carbon monoxide, but will not give back oxygen. How long the life will sustain? Very little. So giving is everything. It's in the universe. Yeh humari kainat mein hai. Yeh humein batati hai ki giving is everything. So we have to understand that end of our is about giving. Let me tell you a story. A story about 3 years ago, I was in Italy, and it was February 19, 2016. La Tuella, Italy. The snow-covered mountains and the world championship for the women's skiing downhill championships is about to start. 18 contestants are right on top of this mountain, ready to take on this contest. One after another one jumped from it, from the starting point, and they used their techniques, skills, and speed in order to win this contest. They wanted to be as fast as they can be to the finish line. Some crossed the finish line, some fell, some got injured too. One of them was Lindsay Vonn. Lindsay Vonn competed in this contest and won. But this was not an ordinary winning. In fact, this was her 20th Crystal Globe, an all-time high in a woman and men about this international competition. In fact, this trophy is also 76th international award she won. An amazing athlete. Isn't she an amazing athlete? Yes or no? Yes. So on a winning podium, they asked, Lindsay, what is your secret of winning? She said, I visualize the run before I do it. By the time I get to the start gate, I have run this race 100 times already in my head, picturing how I will take the turns. Ladies and gentlemen, she visualized and created a pattern of her breathing she's going to use in the race. She actually pictured herself shifting weight back and forth in order to make the turns and jumps during that one. She lays out this map in her head and never forgets it. You must have heard Steve Jobs ke bare mein aapne suna hoga ki wo har subah sheeshe ke samne khade hoke kehta ke agar ye mere zindagi ka aakhri din hai to main jo aaj karne ja raha hu kya ye mujhe khushi dega. Aur yahi ek wajah hai ki wo countless innovation and a company worth $700 billion. Jim Carrey ka shayad naam aapne suna ho. Actually, he's a Canadian. And when he was broke and struggling and was trying to make an impact in the Hollywood, he actually understand the concept of having end in mind. He actually wrote a check to himself. And he was broke, nothing, no money in his account, of $10 million. With the end in mind, he achieved his goal in mere 5 years. Lindsay, Steve, Jim,
like all other successful people, always begin with end in mind. They use the process of this double creation to their advantage. They live every opportunity twice, once in their mind and then in reality. Perhaps you already have read Stephen Covey's book, Seven Habits of Successful People. Habit number two is begin with end in mind. Covey encourages us to own every act of today and tomorrow in the light of this end. Having the end in mind gives you this insight to understand the importance of every little action and then the impacts in the long run. Brothers and sisters, so begin with each step with a clear destination in your mind. Use the power of this visualization to imagine what you wanted to become or achieve in life. And then your consciousness will decide what values will take you to achieve that goal. The concept of double creation by Covey states all things happen in our lives twice. One in our mind and then in reality. You want to be successful, yes or no? Yes. Islam, being Muslim, our religion teaches about akhirah, life after death. And living with that in our mind, we know that the akhirah, hamari akhri zindagi, the zindagi jo rahegi, uska dar o madar hamare nek kamon pe hai, nek farais pe hai. Unless the mic fits, huh? That's it. And all good deeds will weigh in. Aur mera khayal hai aap sab ka, musalmanon ka ye goal hoga, personal goal hoga, ki I want to go to Jannah. Yes or no? Yes. We all have, right? So which means all of our actions should be aligned to that end goal. And haqooqul ibad, helping me, help mankind, a project by here, is helping others. This is the most rewarding and uplifting deed. And I'm almost certain that you have incorporated the same thing in your professional lives as well. Having the end in your mind. As a real estate, for example, as a real estate, you wanted to have the end in life. Maybe you are the best real estate in GTA. Having residential, commercial for all the newcomers. Maybe you're a doctor. You want to have clinics across the Canada helping patients with diabetics. Maybe you are a businessman. But if you have the end in your mind that you want it to be, and the student is beautiful because right now what you're living is the best thing ever. So helping you, end in goal is amazing. And at the end, I think in life you can either take the pen in your hand and craft your own destiny or live your life in someone else. And if you want to script your life, then develop the habit of having the end in mind. The idea is to realize in detail your true purpose of life. How are you going to live the life of a legend? It's about impacting people across the board, touching people's life every day. It's about living the life to your full potential. Ask yourself how you can make yourself happy. And write a check to Nissa Home today, because that's how you can make yourself happy and everybody. And begin by starting at the end zone. Thank you. Thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you. शाम हमने जैसे थोड़ी देर पहले बात की थी कि हम इस साल सपोर्ट करने जा रहे हैं निसा होम्स को,
पिछले साल के सक्सेसफुल कम्प्लीशंस और प्रोजेक्ट्स के बाद इस साल निसा होम को हम विद द ग्रेस ऑफ अल्लाह विद द सपोर्ट ऑफ यू ऑल प्रेजेंट हियर हम उनको सपोर्ट कर रहे हैं. इट्स अ कैनेडियन बेस्ड शेल्टर फॉर वुमेन एंड चिल्ड्रन. हमारे साथ आज की शाम में मौजूद हैं यास्मीन यूसुफ, नेशनल मैनेजर फॉर निसा होम्स, द लार्जेस्ट शेल्टर होम्स फॉर मुस्लिम वुमेन एंड चिल्ड्रन. शी हेल्प इट ग्रो ऑल अक्रॉस कैनेडा. आई वुड लाइक यू ऑल टू प्लीज पुट योर हैंड्स टूगेदर एंड वेलकम ऑन स्टेज मिस यास्मीन यूसुफ. Hi everyone, Assalamu Alaikum. I hope you're all doing well. My name is Yasmeen Yusuf, as mentioned, and I'm here as part of NISA Homes. And before I start, obviously, I would like to thank everyone for being here and for your support. I would obviously like to thank Help Me for coming up with this idea and for thinking of NISA Homes as their charity of the year. We greatly appreciate it, and we appreciate everything that they've done so far. So I wanted to share some stories here with you about the work that we've done and the impact that your support and your help has had on NISA Homes. There's a lot of mics here. One cold December day in 2016, I got a call from the police telling me there's a mother with 8 children that need a place. You don't interact with the police, unfortunately. And they realized that they don't speak English, and they soon realized that they had just arrived to Canada. And so they called us and they came to NISA Homes that night, alhamdulillah, and they were drenched from head to toe. We had no clothes to give them, so we had to take off different pieces of clothing, put it in the dryer, and give it back to them. It was a really, and everyone told her, you know, Trudeau's amazing, you have to come to Canada, he's so handsome, he loves immigrants and Muslims, and you know, so she decided to come to Canada. And she had no plan for what to do when she came here. So alhamdulillah, she was able to find NISA Homes. And she stayed with us for about 3 months. And in those 3 months, we helped her get into school to learn English. We helped her kids get into school. We helped her oldest son find a job. A couple of months later, they found a home for themselves and they were able to restart their lives. Fast forward a couple of years, she now has herself, she's paying for rent, she's taking care of 8 children by herself. And this is what we've been able to accomplish. So this is just one story. We have more than 300 stories of women and children that have come to NISA Homes, and alhamdulillah, we've been able to help them restart their lives. And our goal is not, we want them to be Canadians that give back, because Canada's done so much for us, and our community's done so much for us. So it's important for us to think beyond the immediate. It's important for us to think long term. How can we make sure these women have a good life? Just imagine how much they've seen at that age. I mean, they're not even 12 and they've been, you know, either they've just moved to Canada from war-torn countries, or they've seen abuse in their homes, or they themselves have been abused. So it is an important issue, and I know we don't like to talk about it much, but it definitely is an issue that unfortunately happens in our community. But with your help, we can do something about it. We don't just have to pretend. If you have any questions, feel free to let me know. I did want to say that we do have a house right here in Mississauga. We don't disclose the location to keep everyone safe. But we have a house right here, and we house up to 15 women and children at a time. And they stay for about 3 months, and we help them, like I mentioned, with everything to get their life in order. So with that, I just wanted to say thank you again, and have a great evening. Please put your hands together for Mr. Owais Iqbal. सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि बहुत सारे फंक्शंस में जाने का मौका मिलता है, ज़्यादा जो मुझे जानते हैं हम लोग मिलते हैं मुख्तलिफ फंक्शन में, लेकिन शायद ये पहला फंक्शन है जिसमें होस्ट को इतनी मरतबा रिक्वेस्ट करनी पड़ी है कि प्लीज़ थोड़ी सी तवज्जो दे दें. हम यहाँ पे आ गए हैं तो किसी मकसद से आए हैं, और 3 अहम मकासद हैं यहाँ पे आने के. एक तो आप यहाँ पे अपने दोस्तों से मिलने के लिए आए हैं, नेटवर्किंग के लिए आए, वो भी सब आपका काम है. दूसरा, आप निसा होम, इतना प्यारा नाम है निसा, अगर मैंने सही समझा है तो अरबी में निसा औरत को कहते हैं, निसा होम इतना खूबसूरत नाम है, उसके काम की अवेयरनेस के लिए आप आए हैं. और हम ही में से अल्लाह ताला कुछ लोगों को चुनेगा
कि जो निशा होम के लिए अपना हिस्सा डालेंगे, तो अगर किसी भी कैटेगरी में फॉल होते हैं तो हम कुछ ना कुछ लेके यहाँ से उठेंगे, लेकिन जरूरत इस अगर की है कि आप थोड़ा सा अपनी तवज्जो यहाँ पे लगाए रखें। सबसे आसान काम खल्के खुदा की खिदमत करने में सबसे आसान वो है अपना पैसा डोनेट करना। उसकी मिसाल ऐसी है कि जो लोग जुमे की नमाज पढ़ने मस्जिद जाते हैं, तो जब जमात खड़ी होने से पहले कुछ लोग सफर में वो थैली लेके गुजरते हैं चंदा लेने के लिए। विजुलाइज कीजिए कि मेरे पास से कोई शख्स गुजरा और मैंने $5 उसके अंदर डाल दिए, मैं तो फारिग हो गया, लेकिन क्या मेरा सवाब $5 डालने वाले का सवाब उससे ज्यादा हो सकता है कि जो हर जुमे पाबंदी से टाइम पे पहुंच के सफों में चक्कर लगा रहा है? हर चीज के दर्जे है ना। तो उस चीज को आप जहन में रखिएगा कि अल्लाह तबारक व तआला हम में से लोगों को चुनता है, और जैसे हेल्पिंग प्रोजेक्ट है, लीगल ऑर्गेनाइजेशन है, वो काम कर रहे हैं, वो अपनी मर्जी से कोई काम नहीं कर सकता, आपको चुना जाता है और आपसे वो काम लिया जाता है। तो हम बात करते हैं अपने आज के प्रोजेक्ट के हवाले से। प्लीज अगर आप स्लाइड वर्क कीजिए, वंस अगेन आपने मेरे साथ रहना है अगले 15-20 मिनट, अगर आप तवज्जो देंगे तो इंशाल्लाह मजा आएगा और हम इंशाल्लाह यहाँ से एक टारगेट को अचीव करके उठेंगे। वो लोग जो मेरे दोस्त रियल इस्टेट के अंदर है वो जानते हैं कि जब आप बहुत लो प्राइस लगाते तो मल्टीपल ऑफर आती है, तो यहाँ पे भी ऐसे ही है, टारगेट हमारा ज्यादा नहीं है। सो व्हाट वी हैव हियर टुनाइट, द गोल इज टू सपोर्ट 100 वुमेन फॉर देयर 1 month फूड नेसेसिटीज फॉर द होल मंथ। अच्छा, एक औरत को सपोर्ट करने का जो खर्चा है वो $300 है, $300 एक खातून का एक्सपेंस है निजा होम में, जिससे इनको फूड और लाइफ की नेसेसिटीज फराहम की जाती है। तो हमारा आज इस रात का गोल है कि हम यहाँ पे 100 खवातीन को एक महीने के लिए सपोर्ट करें, जिसका टोटल टारगेट बनेगा $30,000। $30,000 कोई बहुत बड़ी रकम नहीं, स्पेशली कुछ हमारे दोस्त बैठे हैं इस हाउस के अंदर जहाँ पे फंड रेजिंग की बात होती है, तो हम 2 लाख और 3 लाख और 5 लाख का टारगेट रखे चलते, तो देखते हैं कि आज हम इस छोटे टारगेट को कितनी जल्दी मुकम्मल करते हैं। 15 मिनट हमारे पास है, इसको हमें कैसे करना होगा नेक्स्ट स्लाइड पर। आप कैसे डोनेट कर सकते हैं, चेक, कैश, डेबिट सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। नेक्स्ट स्लाइड, क्या ये ज़कात कंप्लायंट है? बिल्कुल, ये ज़कात कंप्लायंट प्रोजेक्ट है। क्या आपको टैक्स डिडक्टेबल रसीद मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। हेल्पी प्रोजेक्ट इज रजिस्टर्ड चैरिटी इन कैनेडा, तो दोनों चीजों के जहन से आप आगे कर लीजिए। नेक्स्ट, अच्छा जी, ये जस्ट टू फ्रेम द कॉन्सेप्ट, $30,000 का हमारा टारगेट है, $300 एक औरत को सपोर्ट करने का खर्चा है महीने का। तो अगर आप यकमुश्त पे करते तो 300 हो गया, अगर आप मंथली पे करें तो $25 महीने का हो गया, और अगर आप साल भी पे कर रहे हैं तो आप देखिएगा 83 सेंट्स पर डे बनता है। और अगर उसका टैक्स क्रेडिट को अप्लाई कर लें जो लोग यहाँ पे जॉब्स करते हैं, तो नंबर आपके सामने है 60 सेंट्स पर डे जी, $3,000। कोई एक शख्स, एक फैमिली, 2-3 लोग मिलके $3,000, इतनी बड़ी रकम शायद नहीं, $6 पर डे बनेगा आफ्टर माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें पहला डोनर अदा कर दिया। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर, आपका नाम बताना चाहिए माशाल्लाह, आपका नाम सीक्रेट रखना चाहेंगे, $3,000 तकबीर माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपकी इस कोशिश को कबूल फरमाए और इसके सबरात आपको अता फरमाए। दो डोनर्स हमें और चाहिए, $3,000 each, we need 2 more donors। देखिए, जिंदगी के अंदर इवेंट्स कभी भी मुमकिन हो सकते हैं, परेशानी मुश्किल बताकर नहीं आती। जिन औरतों का आपने सुना जब वो रात को सोई थी, तो शायद उन्होंने ये सोचा रखा कि कल की सुबह कैसे होगी। तो आपकी और मेरी जिंदगी के अंदर भी इवेंट्स कभी भी तब्दील हो सकते हैं, अल्लाह ना करे कि हमें ऐसे सिचुएशन की जरूरत पेश आए। लेकिन जो इस मुश्किल में है तो एटलीस्ट हम इतना तो कर सकते हैं कि अगर अल्लाह ने हमें पैसे से नवाजा है तो थोड़ा सा पैसा लगा दें, अगर टाइम से नवाजा है तो वॉलंटियर कर लें, मस्जिद की मैंने एग्जाम्पल दी। अगर अल्लाह ने आपको स्किल्स दी है तो उनको अपनी हद तक ला रखें। वी नीड फ्यू मोर डोनर्स, हमें 2 डोनर चाहिए, $3,000 की जिम्मेदारी ले लें, $6 अ डे एक हमें मिल गए, 2 हमें और चाहिए, 90 खवातीन के हमें माशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच ब्रदर, थैंक यू सो मच ऑन माय लेफ्ट साइड टेबल 20, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। वी नीड 1 मोर डोनर, अल्हम्दुलिल्लाह 20 खवातीन की स्पॉन्सरशिप का इंतजाम हो गया है,
एक डॉलर और चाहिए तो मैं अगली टियर पे चलूंगा, वी नीड वन मोर। भाई ने 3000 डॉलर, बहुत बड़ी बात हुई अल्हम्दुलिल्लाह। एक और 3000 डॉलर हमारे पास आए, देखिए हमने अल्लाह तबारक तआला से 3 लोग मांगे थे और अल्लाह ने हमें 4 दे दिए। तो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव बीन एबल टू स्पॉन्सर 40 वुमेन फॉर 1 मंथ ऑफ फूड एंड बेसिक नेसेसिटीज। अब हम चलेंगे अगली टेयर के ऊपर, अभी भी 60 खवातीन हमने कवर कर दी। मैंने जैसे आपसे कहा है घंटे देख लीजिएगा, 7:15 का टाइम है, मैक्सिमम 5 मिनट में डिले होगा एंड वी विल बी कंक्लूडिंग। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 12,000 डॉलर हो चुका है, वे आर हाफ वे देयर। जरा इसकी तालियां बजाइए और अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि विद इन 8 मिनट्स हम अपने आगे टारगेट पर, जो अगला आधा टारगेट इंशाल्लाह जब आप आधा रास्ता चल पड़ते हैं तो फिर आपको पहाड़ की भी नजर आती है। माशाल्लाह जनाब, ये पंजवानी साहब, थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर काइंड डोनेशन। टेबल नंबर 11 पे ऑर्डर ऑफ ऑन्टेरियो के रेसिपिएंट भी हैं, हमारी कम्युनिटी की बड़ी पहचान भी है। माशाल्लाह, थैंक यू सर पंजवानी साहब। और उसके बाद जनाब हबीबा साहिबा ने क्या लिखा हिरा, अच्छा हिरा शक्की वादा है, बहुत शुक्रिया, $1,000 आपने दिया, थैंक यू सो मच। इस वक्त हम काम से मुझे भी बनना चाहिए तो पहले करते थे साथ साथ, ठीक है। तो मैंने लास्ट 49 लिखा था, 49 के बाद 52, 52 के बाद 55, 55 खवातीन का 1 महीने का इंतजाम हो गया। जरीना एहसन माशाल्लाह, थैंक यू वेरी मच फॉर $900। जरीना एहसन साहब, थैंक यू सो मच माशाल्लाह। तो ये ऑन टॉप है, मैं थोड़ा सा पहले में आगे पीछे हो रहा हूँ। 62 खवातीन का हो गया बंदोबस्त। नाउ वी आर ओनली 38 अवे, 38 देखिए टाइम के हिसाब से। और कौन ऐसे हमारे दोस्त, जब मैं इनका मिशन पढ़ रहा था निशा होम का, तो उसको मैंने जिक्र किया कि उनके मिशन में, विजन स्टेटमेंट में, कि इन परेशान हाल औरतों का कॉन्फिडेंस बहाल करना बहुत बड़ी बात है। जनाब थैंक यू इरफान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। $900 सोफियर से जी, 65 नाउ 35 हो गए। देखिए अल्लाह की मदद से हम ठीक ठाक अपने टारगेट पे जा रहे हैं। तो उनके मिशन में लिखा था इन औरतों का कॉन्फिडेंस बहाल करना। एक और साहब ने साहिबा है जिन्होंने नाम ही बताया, $900 65 + 3 = 68, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 68। Now we're sitting at 32 less. Thank you very much, brother. MashaAllah. Table number 33. We got another $900. क्या बात है? तो कहाँ पे थे? 68 plus 3, 71. जिनकी बैंक मेरे जैसी अच्छी है, अगर अच्छी है लगभग यू, तो 29 रह गए, 29. और 9:12 में I still have 8 more minutes. 29 खबाकी. मुझे इस टीयर में अगर एक और मिल जाए, वन मोर, अच्छा वेट कर रहे हैं, चलिए 30 सेकंड वेट कर रहे हैं। इस ईयर में वी रिसीविंग वन मोर, एज आई टोल्ड यू, आई नो वी बीन इन्वॉल्व इन कम्युनिटी एवरी सिंगल डे, वी कैन अंडरस्टैंड सो मेनी फंडरेजर्स हैपनिंग, यू गाइस मेबी डोनेटिंग एट सो मेनी प्लेसेस, तबस्सुम साइड का बहुत शुक्रिया। $900 अल्लाह ताला कबूल फरमाए, क्या ये कुछ नसीबी की बात है कि वो लोग चुने जा रहे हैं इस बेहतरीन काम के लिए। सो वीर सिंह ने 20 71 + 3 = 74, 26 रह गए मेरा ख्याल है, माशाल्लाह ब्रदर थैंक यू। टेबल नंबर 13, अल्लाह ताला आपकी इस काबिश को कबूल फरमाए। हम आप 21 पर रह गए। उबैदुर रहमान साहब बहुत बहुत शुक्रिया, $900 रिसीविंग एट नाउ 21 - 3, तो क्या रह गया 18, वेरी गुड, ठीक है, वाह जी वाह, थैंक यू सो मच। ग्लोबल बेस्ट मसूद राजा, अजीज राखला साहब, दोनों कम्युनिटी के मशहूर नाम हैं, $1,000 उनकी जानिब से, 18 - 3 = 15। तो लेट्स गो टू द नेक्स्ट ईयर टू गिव द चांस टू ऑल द अदर पीपल, दोस हु वुड वांट टू कंट्रीब्यूट बट दे मे नॉट बी एबल टू अफोर्ड $900 बट द नेक्स्ट टाइम। अब ये वो क्रिसमस के दिन गुजर गए और न्यू ईयर आ गया, अब वो चीजें जो सेल में भी शायद नहीं बिकी तो उनको और डिस्काउंट करना पड़ गया, तो उनके हाथ पे आ गए पहले,
ये आखिरी तीन इसके बाद सिर्फ थैंक यू की स्लाइड है, इससे आगे इंतजार मत कीजिएगा। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ, देख लीजिए $300 60 cents a day, मेरा ख्याल हमारे 13 या 14 कदम बाकी है, जरा जल्दी जल्दी वो हमारे प्यारे दोस्त भाई बहन माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया सर, टेबल नंबर मुझे नजर नहीं आ रहा लेकिन आपने हाथ उठाया, थैंक यू सो मच माशाल्लाह। देखिए लीड बाय एग्जांपल, अगर ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर्स फाउंडर्स खुद डोनेट करेंगे लोगों को कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, दो हो गए वी नीड मोर हैंड्स माशाल्लाह, ब्रदर टेबल नंबर वन और लोग और अपना हाथ आप रखी ना ऊंचा तो वॉलंटियर्स आ जाएंगे, ब्रदर थैंक यू सो मच, टेबल नंबर 34 सिस्टर थैंक यू सो मच, टेबल नंबर क्यों टेबल नंबर टू भाई ये टेबल नंबर टू इतने कोने में लगवा दी, अच्छा मैं नहीं बैठे आपने सॉरी माशाल्लाह मोहम्मद जावेद साहब बहुत शुक्रिया सर थैंक यू, अच्छा ये एनोनिमस $300 अब मेरी टैली जो है वो नंबर आगे पीछे होते जा रहे हैं, भाई ब्रदर पीछे बैठे बहुत बहुत शुक्रिया $300 कि आपके वक्त में आपके पैसे में कैसी बरकत होती, वाह 29 थैंक यू सो मच सर, शहबाब क्या नाम है शहनाज शहनाज साहिबा जरीश फरहान $300 एम नदीम चुटाई साहब $300 सर थैंक यू सो मच जफर साहब आपकी इस काबिश का माशाल्लाह, नशीजा खान साहिबा थैंक यू वेरी मच आपने अपना हिस्सा लाया, और मैंने शुरू में कहा था जो रियल इस्टेट के जो दोस्त हैं वो तो समझते हैं कि आप जब प्राइस नीचे लगाते हैं तो मल्टीपल ऑफर्स आती हैं, तो ऐसा भी हुआ लेकिन इससे खरीदार बड़ा परेशान होता था, तो रियल इस्टेट एजेंट जरा थोड़ा प्लीज एहतियात करें, फंड रेजिंग की हरकत सही है जब मैंने कहा भैया अच्छा जी एक मिनट बाकी है, इस एक मिनट के अंदर अगर कोई और ऐसा शख्स है जो $300 इस वक्त किसी वजह से नहीं अफोर्ड कर सकते और जगहों पे आप डोनेट कर रहे हैं अल्लाह ताला कबूल करे, अगर कोई और अमाउंट आपके जहन में हो तो प्लेटफॉर्म के ऊपर आप उसको फिल करके आप जरूर दे दीजिए, आखिरी 30-40 सेकंड्स के अंदर नासिर खान साहब बहुत शुक्रिया $300 अल्लाह ताला कबूल करे सर, शौकत अली साहब $100 मुख्तार अहमद साहब $100, देखिए ये सिलसिला जारी है और अल्लाह की फजल से बहुत सारे लोगों ने तारिक खान साहब $40 जदातुल्ला खैर जुबैर अहमद साहब $100, देखिए लोग अपना माइंड मेकअप करके आए थे अल्लाह तला ने आपको चुना, सोफिया सना $200 अब मेरे ख्याल से ज्यादा ट्रैक नहीं कर सके, बट ऑब्वियसली वी आर वे पास आवर टारगेट, वी मे बी क्लोज टू नियर $50,000 व्हिच वाज अल्हम्दुलिल्लाह समथिंग आई हैड एनविजन कि $30,000 के टारगेट पे हमारे जो दोस्त होंगे अल्लाह उनको चुनेगा तो हम $50,000 के टारगेट पे जाएंगे, ताकि जब रात को आप घर जाएं तो आप सेंस ऑफ अचीवमेंट के साथ जाएं, याद रखिए मैंने शुरू में तीन बातें कही थी, या तो आप यहाँ पे अपने दोस्तों से नेटवर्किंग कर रहे हैं थैंक यू वेरी मच बेटा सुनैया सोमिया माशाल्लाह $300, या तो आप अपने दोस्तों के साथ नेटवर्किंग के लिए आए हैं वो भी सवाब का काम है, या आप अवेयरनेस के लिए आए हैं वो भी सवाब का काम है, या आप इन दोनों के साथ हिस्सा डालने के लिए आए हैं, तो जब आप उसको कॉम्बो कर ले, क्योंकि हमारी आदत है पपाइस के भी जाएंगे तो कॉम्बो ले लेंगे, तो कॉम्बो की भी बात और इसका मजा और है, तो किसी भी कैटेगरी में आप फॉल होंगे तो जब आप रात को घर पर जाएंगे तो इंशाल्लाह यू विल फील अचीव, और ये बहुत बड़ी बात है कि आज के बिजी दौर में नफ्सा नफ्सी के दौर में जहाँ पे हम सेटिस्फाई होते ही नहीं है मुख्तलिफ वजूहात है, लेकिन आज जब अल्लाह ने मौका दिया तो आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया पेशेंस के साथ 20 मिनट हमारे साथ गुजारने का, और अब अल्लाह तबारक तआला का शुक्र अदा करते हैं आपका शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह तआला ने हमें अपने मकसद में कामयाब करवाया, और निशा हम जो काम कर रहा है ऑन बिहाफ ऑफ द कम्युनिटी ऑन बिहाफ ऑफ ऑल ऑफ यू I would like to congratulate Nisa Home for their amazing service and helping project. Thank you very much for giving me the opportunity. Allah Taala aapki tareef kare. Thank you. Thank you so much, Waiz Saab. Allah Taala aapki bhi kaavishon ko kubool farmaye ki aapke zariye aaj humne apne target se zyada achieve kiya. Please, a round of applause for Mr. Waiz here.
اور ایک اور شخصیت کا میں یہاں پہ ذکر کرنا چاہوں گی، تبسم جاوید صاحب. پلیز کہاں موجود ہیں تبسم صاحب؟ یہ ہے، ہی از دا جینٹل مین جنہوں نے اس سال ہمارے ایک خاموش سپورٹر کے طور پہ ہمیں پورا ہمارا بھرپور ساتھ دیا. ابھی بھی مسلسل ہمارے ساتھ انہوں نے پوری بھاگ دوڑ کی. اور پی ای ایچ ایف جس کا بھی تھوڑے پہلے ذکر ہوا تھا، اس سال 2018 کے اینڈ میں ہنا گئی تھی اور وہاں پہ بہت ساری سپلائیز پرووائڈ کی تھی پاکستان ایجوکیشن ہیلتھ فاؤنڈیشن کے کرتا دھرتا، ان کو سپورٹ کرنا اور ان سے ہمیں کنیکٹ کرنا. یہ تبسم جاوید صاحب کی ہی کوشش تھی کہ ہم ایک دفعہ اور کچھ اپنا چھوٹا سا کنٹریبیوٹ کر پائے ہیں ایک اور پروجیکٹ کو. تبسم جاوید صاحب، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. سب سے زیادہ میرے دوستوں کا ہیلپ، بالکل، بہت شکریہ. سارے میرے دوست ہیں وہ میرا ہیلپ کر، بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. راؤنڈ آف اپلاس فار مسٹر تبسم جاوید. آل رائٹ، اور تصویر، بہت شکریہ، تھینک یو، تھینک یو سر. اور اب میرے خیال سے اب اس کا ٹائم آ گیا ہے جس کا ہمیں انتظار تھا.
صدر منیر چودھری صاحب کینیڈا ون ٹی وی اتفاق سے میرا خیال ہے موجود نہیں ہے پنڈال میں پر تھینک یو ویری مچ آپ کی سپورٹ کے سی پی ٹی این ٹی وی یہ بھی ہمارے پروگرام کا حصہ رہی ہے تھینک یو ویری مچ بابر سید صاحب آپ بھی یہاں موجود ہیں مجھے پتا ہے تھینک یو ویری مچ آمنہ شاہ اے آر وائی سے یہاں موجود ہیں تھینک یو ویری مچ اور اس کے علاوہ کچھ یہاں جو والنٹیئر جنہوں نے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ بہت کام کیا ہے میں ان کو بھی اکنالج کرنا چاہتا ہوں کینیڈین مسلم وائس کے کامل صاحب بھی یہاں موجود تھے میں نے دیکھا تھا تھینک یو ویری مچ اویس اقبال صاحب کے لیے تو تالیاں ہونی چاہیے بالکل میرا خیال ہے آج انہوں نے ایک امیزنگ جاب کی ہے ہمارے لیے تھینک یو ویری مچ اویس بھائی سدرا عامر جو جنہوں نے ایم سی تھی اس پروگرام کی وہ بھی والنٹیئر کرتی ہیں تھینک یو ویری مچ سدرا اور سید شعیب جو ابھی اب ریسٹ آف دی پروگرام کے ایم سی کریں گے وہ بھی ابھی آنے والے ہیں تھینک یو ویری مچ سید شعیب ایک نام میں اور لینا چاہتا ہوں جن کو ہم نے پہلے بھی اسٹیج پہ بلایا تھا وہ ہمارے تبسم جاوید بھائی پاکستان پاک ہیلتھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن پی ایچ کے تھینک یو ویری مچ آپ کی بے پناہ سپورٹ ہمارے ساتھ لیے اس دفعہ اس کے علاوہ شہناز تحسین نے ہماری جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ تھی وہ اس کو سپروائز کیا تھینک یو ویری مچ شہناز مطلوب الوی میرے برادر ہیں انہوں نے بھی بہت سپورٹ کیا ہے میری بڑی ہیلپ کی ہے محمد جاوید تو میرے ساتھ ہی ہوتے ہیں میرے کلیگ ہیں اسلام اقبال ہمیشہ میرے ساتھ رہتے ہیں اور یہ جو ہمارے والنٹیئرس تھے یہاں پر آج بچے بہت سارے تھے تھینک یو ویری مچ زنگار عالم صاحب اینڈ ریاض صدیقی انہوں نے باہر ہمارے ہم اندر انجوائے کر رہے تھے مگر یہ ہمارے لیے باہر سروسز دے رہے تھے تھینک یو ویری مچ فوٹوگرافی کے کرتک ای ایموشن فوٹوگرافی تھینک یو ویری مچ سر لیلا کاظمی یہاں موجود ہیں کاظمی میجز سے تھینک یو ویری مچ اینڈ آخر میں میں اپنی وائف کو تھینک یو کرنا چاہتا ہوں اگر آپ کی سپورٹ نہیں ہوئی ہے ماشاء اللہ آتا ہال جو ہے نا جو میری سائڈ والا ہے وہی بھرتی ہے اس کو تھینک یو سو مچ یہاں بھی ہے تھینک یو اور اب میں باقی کی کاروائی کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں شعیب صاحب کو تھینک یو اچھا تو میرا دعوت میرا نام ہے سید شعیب وہ خدا مطلق ہے وہ خدا مطلق ہے رکھتا ہے علم غیب انسان ہے غلطیوں کا پتلا انسان ہے غلطیوں کا پتلا میں نام میں نہیں جانتا کہ مجھ میں کتنے ہیں صرف یہ کہنا چاہوں کہ مجھ کو تو نہ ملک سے ہے نہ مال سے غرض مجھ کو تو نہ ملک سے ہے نہ مال سے غرض رکھتا نہیں زمانے کے جنجال سے غرض آ جاتی ہے جو شوقی کا بھی مزاج میں آ جاتی ہے جو شوقی کا بھی مزاج میں خرچ کرتا ہوں اس کو دوسروں کے علاج میں اس رب سے دعا ہے اگر تو کرم کرے اس رب سے دعا ہے اگر تو کرم کرے وہ بات میری زبان پہ دے جو کسی کے دل پہ اثر کرے تو بہت شکریہ تو جناب جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس شام کو رونق بنانے میں آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ یہاں میں بہت اچھے میوزیشنز بھی موجود ہیں ایک ایک کر کے میں آپ کا تعارف کراتا چاہوں گا سب سے پہلے میں تعارف کرانا چاہوں گا رائٹ ہینڈ سے کیونکہ ہر اچھا کام سیدھے ہاتھ سے شروع ہونا چاہیے اس رائٹ ہینڈ پہ شفیق موجود ہیں شفیق کسی تعارف کے مجاز نہیں جتنے بھی بڑے بڑے کانسرٹس ہوتے ہیں شفیق کے بغیر وہ کمپلیٹ نہیں ہوتے شفیق کے لیے زبردست قسم کی تعلیم جتنے بھی مطلب پھر میں یہی کہوں گا جتنے بھی بڑے بڑے کنسرٹس ہوتے ہیں نوید کے بغیر وہ پروگرام کبھی بھی کمپلیٹ نہیں ہو پاتا تو نوید کے لیے بھی زبردست قسم کی تعلیم اس کے بعد ہمارے ساتھ ایک ملٹی ٹیلنٹڈ گیسٹ موجود ہیں جو
चारों के मौजूद मोहताज नहीं है। सबसे बड़ी बात इनकी, सबसे बड़ी खूबी है कि एट द सेम टाइम ये ड्रम भी प्ले करेंगे, ये तबला भी प्ले करेंगे, कॉन्गो भी प्ले करेंगे और ये ढोलकी भी प्ले करेंगे। तो अगर आप मतलब ये कहते हैं अपने लिए और उनके लिए तालियां बजाना चाहते हो, डेविड के लिए जबरदस्त ताली। हमारे प्रोग्राम में भी जिस तरह से सेगमेंट है, हमारे पास यहाँ दो बहुत ज़बरदस्त किस्म के सिंगर्स मौजूद हैं और ये GTA के अंदर अपनी एक मुनफरिद आइडेंटिटी रखते हैं, तो कोई भी मतलब मैं नहीं समझ सकता कि इनके नाम को नहीं जानता होगा। और जबकि मैं मतलब अगर तारुफ कराना चाहूँगा सबसे पहले शोभा शेखर का कि शोभा यहाँ स्टेज पर आए और फिर मैं इनकी फर्दर तारीफ करता हूँ। शोभा की एक सबसे बड़ी क्वालिटी मैं आपको बताता चलूँ कि लाइव सिंगिंग में इनसे अच्छा मैंने सिंगर नहीं देखा। उसका रीज़न ये कि हमने एक प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट किया था रेडियो पे, जिसपे शफील एज ए गिटारिस्ट काम कर रहे थे 100.7 पे और लोग हमें कॉल कर रहे थे रेडियो के ऊपर और शोभा लाइव जो उनको कह रहे हैं जो भी वो कह रहे थे राइट अभी प्ले करके दिखा रहे थे। तो शोभा आज हमें क्या सुना रही है, अगर मेरी तारीफ करते हैं और बड़ी मानी शेर जी, थैंक यू सो वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम सबको, और बहुत ही अच्छा लग रहा है कि यहाँ हम मौजूद हैं और अल्लाह नबी जी और रस्मा जी को बहुत बहुत शुक्रिया कि प्यारी उन्होंने फंड रेजर ऑर्गेनाइज किया है। आपकी क्वेश्चन क्या थी? ये बस दुआ है, जैसे आपने क्वेश्चन पूछा वैसे हमने जवाब दिया, बस ऐसे साधन हैं हमें साथ हैं तो वो बस अल्लाह कबूल कर लेते हैं कि हम कुछ ना कुछ कर देते हैं, तो क्या है वहाँ पर बहुत
रहमत अपनी आवाज का जादू जगाए कि बहुत ही खूबसूरत गाना गाते हैं, खासतौर पर मैंने एक दफा सुना था जाली नजरों से। अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं सर? Oh,
Gracias.
Yeah.
नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी और सी भारी सी रहती है वो दूर कहीं पता बता मालूम नहीं Oh.
much. I'm just gonna do it right now.
one of the best singers of the country. इसमें कोई doubt ही नहीं और उससे ज़्यादा